बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मोहम्मद कामरान ते तुसां दे पे यूट्यूब चैनल कामरान विलेज फील्ड। दोस्तों अज दी वीडियो के अंदर तो को अफरीदी कैटल फार्म का विजिट कराया हुआ सी और माशाल्लाह खूबसूरत जानवर दिखाए हुए सन। और जितने भी जानवर हैं माशाल्लाह खूबसूरत हैं और वजनी जानवर हैं। सारे ब्राह्मण नस्ल दे, गुलाबी नस्ल दे और तमाम किस्म के जानवर हैं और बछड़ा फार्मिंग है टोटल फार्म के उत्ते। दोस्तों इनको अलावा तो पाकिस्तान के बेमशहूर फार्म का भी विजिट करेंदे रहे वैसों और मंडियों के हवालात नाल भी तो अपडेट देसूँ। और दोस्तों को रिक्वेस्ट ये है कि चैनल को सब्सक्राइब कर गिनो तो नाल बेल आइकन को भी प्रेस कर गिनो ताकि अस जो भी वीडियो अपलोड करूँ तो तक बआसानी नाल पहुँचावे।